हेलो एवरीवन, दिस इज प्रोफेसर रीता पावडे, लेक्चरर एट डिपार्टमेंट ऑफ इलेक्ट्रॉनिक्स एंड टेलीकम्युनिकेशन, एनआईटी पॉलिटेक्निक नागपुर. टुडे आई एम गोइंग टू डिलीवर लेक्चर ऑन चैप्टर 2, दैट इज एएम एंड एफएम मॉड्यूलेशन. इन दिस लेक्चर वी विल डिस्कस अबाउट एम्पलीट्यूड मॉड्यूलेशन. व्हाट आर द लर्निंग आउटकम्स फॉर दिस कोर्स? कंपेयर द वर्किंग ऑफ द गिवन टाइप ऑफ एएम जनरेशन टेक्निक एंड Describe with sketches the given parameters of AM signal. What are the different parameters we will use for the generation of AM signal? We will discuss. In the last lecture, we will discuss about interpret the necessity of given type of modulation technique instead of baseband transmission. How the modulation technique is needful, we will discuss in the last lecture. Calculate the modulation index and power distribution of the given AM signal. Along with the need of modulation, we will also discuss about the modulation index and calculate the formula for the AM signal. What is the frequency spectrum? It is nothing but the representation of AM wave in the frequency domain. Let's discuss about the frequency spectrum, that is representation of AM wave. What it is? Representation of AM wave in a frequency domain. There are two types of domain are there for the AM signal. One is the time domain and the second one is the frequency domain. Whenever we will jab bhi apan AM wave ko represent karenge frequency domain mein, that is called as the frequency spectrum of AM wave. What it is called as? Frequency spectrum of the AM wave. So what is frequency spectrum? It is nothing but the representation of AM wave in a frequency domain. Let's start with the proper definition, which is nothing but the frequency spectrum is a graph. Kya hai frequency spectrum? Is a graph of amplitude versus frequency. Amplitude versus frequency. Amplitude, it is nothing but the voltage of the signal. Amplitude, it is nothing but the voltage of the signal. So whenever we were going to plot the graph between the amplitude and the frequency, that plot graph, it is called as the frequency spectrum. The frequency spectrum of AM wave tells us, क्या बताता है अपने को frequency spectrum of AM wave? Tells us about the number of sideband present in AM wave. Number of sideband present in AM wave with corresponding amplitude. कितने number of sideband present होते हैं AM wave में? There are two number of sidebands are there. One is the lower sideband and the second one is upper sideband. So how this frequency spectrum having the formula and how we calculate the lower sideband and the upper sideband, we will discuss here. Here the equation of the AM wave. Here the equation of the AM wave. We have to consider that equation of AM wave such as EAM is equals to capital EC plus capital EM sine omega MT into sine omega CT. How it is calculated now? First of all of you know that there are two types of amplitude. One is the amplitude of the carrier signal and the second one is the amplitude of the modulating signal. This EC, it is nothing but the amplitude of the carrier signal, and this EM, it is nothing but the amplitude of the modulating signal. Then what is omega M and the T? Omega M, it is nothing but the angular frequency of the modulating signal, and this omega C, it is nothing but the angular frequency of carrier signal. And this angular frequency getting varied with respect to the time, that's why this equation is like that, the sine omega M T. Then what is sine? Sine, it is nothing but the signal which we will transmit the from one way to another. So the equation of the AM wave is given as small EAM. Small EAM, that is the amplitude of the modulated AM modulated wave is equals to EC plus EM sine omega MT into sine omega CT. Then how we have to solve it? First of all, we have to common out the EC. EC को अगर मैंने common निकाल लिया तो मेरे पास क्या term रहेगा? 1 plus. EC को मैंने common निकाला, 1 plus
EM को EC डिवाइड हो जाएगा, सो EM बाय EC साइन ओमेगा MT इनटू साइन ओमेगा CT। अभी देखो यहाँ पे आपको जो टर्म दिख रहा है दैट इज EM बाय EC, इट इज नथिंग बट द रेशियो ऑफ मॉड्यूलेशन, ये मॉड्यूलेशन इंडेक्स है विच इज द रेशियो ऑफ एम्पलीट्यूड ऑफ मॉड्यूलेटिंग सिग्नल टू द एम्पलीट्यूड ऑफ कैरियर सिग्नल। क्या है ये? एम्पलीट्यूड ऑफ मॉड्यूलेटिंग सिग्नल टू द एम्पलीट्यूड ऑफ कैरियर सिग्नल। सो दिस टर्म इट इज नथिंग बट द मॉड्यूलेशन इंडेक्स ऑफ AM वेव। क्या है? मॉड्यूलेशन इंडेक्स ऑफ AM वेव। सो द M इज इक्वल्स टू EM बाय EC, M इज इक्वल्स टू EM बाय EC, दैट इज द रेशियो ऑफ एम्पलीट्यूड ऑफ मॉड्यूलेटिंग सिग्नल टू द एम्पलीट्यूड ऑफ कैरियर सिग्नल। तो इसके जगह पे अभी मैं क्या लिखूंगी? स्मॉल m। तो मेरे पास इक्वेशन क्या मिला? EAM इज इक्वल्स टू EC, क्या मिला? EC 1 प्लस, ये रिप्लेस हो गया m से, m साइन ओमेगा MT इनटू साइन ओमेगा CT। मिला, क्या मिला इक्वेशन? EAM इज इक्वल्स टू EC 1 प्लस m साइन ओमेगा MT इनटू साइन ओमेगा CT। अभी नेक्स्ट स्टेप में मुझे क्या करना है? इस EC से मुझे हर एक टर्म को मल्टीप्लाई करना है। क्या करना है? ये जो EC टर्म मेरे पास है इसको हर एक टर्म को मल्टीप्लाई करना है। तो मुझे इक्वेशन क्या मिलेगा? EAM इज इक्वल्स टू EC को मैंने 1 से मल्टीप्लाई किया तो 1 मिलेगा, बराबर है। यहाँ से आपको EC से मल्टीप्लाई करना है और यहाँ से साइन ओमेगा CT से। अगर आप स्टेप बाय स्टेप लिखना चाहते हो तो वैसे भी लिख सकते हो। EC इंटू 1 EC मिलेगा प्लस m इंटू ई सी साइन ओमेगा एम टी, इतना मिलेगा। देन मैं इस साइन ओमेगा सी टी से इस इक्वेशन को मल्टीप्लाई करूंगी तो मुझे क्या मिलेगा? ई सी साइन ओमेगा सी टी प्लस एम ई सी साइन ओमेगा एम टी इंटू साइन ओमेगा सी टी। क्लियर? इक्वेशन क्या मिला? ई ए एम इज इक्वल्स टू ई सी साइन ओमेगा सी टी प्लस एम ई सी साइन ओमेगा एम टी इंटू साइन ओमेगा सी टी। अभी देखो यहाँ पे आपको ये जो इक्वेशन है ये साइन के फॉर्म में मिल रहा है, साइन ओमेगा एम टी इंटू साइन ओमेगा सी टी। अगर मैं इस ओमेगा एम टी को ए कंसिडर करूँ और ओमेगा सी टी को बी कंसिडर करूँ तो मुझे क्या मिलेगा? साइन ए इंटू साइन बी। और अगर मैंने ट्रिग्नोमेट्रिक थेरी को पढ़ाऊंगा तो मैंने, मेरे पास साइन ए इंटू साइन बी का एक फॉर्मूला है दैट इज कॉस ए माइनस बी बाय टू माइनस कॉस ए प्लस बी बाय टू। अभी ए कौन सा है मेरे पास? ओमेगा एम इंटू टी, एंड बी कौन सा है? ओमेगा सी इंटू टी। तो मुझे इस इक्वेशन को यहाँ पे इस फॉर्म में लिखना है, ठीक है? तो मैं क्या लिखूंगी? ई ए एम इज इक्वल्स टू ई सी साइन ओमेगा सी टी प्लस एम ई सी को बाहर निकाल लेंगे, यहाँ पे लिखेंगे कॉस ओमेगा एम टी माइनस कॉस ओमेगा सी टी अपॉन टू। क्लियर? अपॉन टू माइनस एम ई सी, सॉरी एम ई सी को अपन ने कॉमन निकाला है, कॉस ओमेगा एम टी प्लस कॉस ओमेगा सी टी डिवाइडेड बाय टू, इतना निकाल लेंगे। उसके बाद में क्या करेंगे अपन? एम ई सी से दोनों टर्म को मल्टीप्लाई करेंगे। ये जो इस फॉर्म में अपन ने लिखा है इस टर्म को मल्टीप्लाई करेंगे और मल्टीप्लाई करने के बाद मुझे इक्वेशन मिलेगा एम ई सी बाय टू साइन, सॉरी कॉस ओमेगा सी माइनस ओमेगा एम। तो यहाँ पे देखो इन्होंने क्या किया है, ओमेगा सी को ए कंसिडर किया है, ओमेगा एम को बी कंसिडर किया है, तो इक्वेशन मिला है एम ई सी बाय टू कॉस ओमेगा सी माइनस ओमेगा एम इंटू टी माइनस एम ई सी बाय टू कॉस ओमेगा सी प्लस ओमेगा एम इंटू टी। देखो अभी आप लोगों को दिख रहा होगा कि यहाँ पे ई सी है, यहाँ पे भी ई सी है, यहाँ पे भी ई सी, बट यहाँ पे आप लोगों के पास मॉड्यूलेटिंग फ्रिक्वेंसी भी है अलॉन्ग विद द कैरियर सिग्नल, बराबर है। तो आप लोगों के पास क्या मिला है? फर्स्ट ऑफ ऑल इक्वेशन मिला है कैरियर सिग्नल के लिए दैट इज ई सी साइन ओमेगा सी टी
प्लस एम ई सी बाय टू कॉस ओमेगा सी माइनस ओमेगा एम, यहाँ पे माइनस साइन होने के कारण दिस इज नथिंग बट योर क्या होगा, यहाँ पे प्लस साइन है बट यहाँ पे माइनस है, तो दिस इज नथिंग बट योर अपर साइड बैंड, अपर साइड बैंड, तो ये हो गया मेरा लोअर साइड बैंड और दिस वन इज द अपर साइड बैंड, जहां पे भी आप लोगों को माइनस साइन दिखेगा दैट इज द लोअर साइड बैंड एंड दिस इज द अपर साइड बैंड एंड दिस इज नथिंग बट योर कैरियर सिग्नल, क्लियर। तो ये इक्वेशन किसका है अपना, एएम वेव का इन द फ्रीक्वेंसी स्पेक्ट्रम, क्लियर। सो व्हाट आर द डिफरेंट फीचर्स ऑफ फ्रीक्वेंसी स्पेक्ट्रम फ्रॉम द इक्वेशन ऑफ एएम वेव, यहां से देखो लास्ट इक्वेशन में अपने को मिला था, इट कंसिस्ट ऑफ थ्री टर्म्स, द फर्स्ट टर्म इट इज अ साइन टर्म, दैट इज क्या मिला था, ई सी साइन ओमेगा सी टी, जो कि अपनी ओरिजिनल इंफॉर्मेशन है विच इज कॉल्ड एज द अनमॉड्यूलेटेड वेव, क्या बोलते हैं उसको, अनमॉड्यूलेटेड वेव। उसके बाद में मुझे सेकेंड टर्म मिला विच इज ऑल्सो अ कोसाइन टर्म, मुझे कौन सा टर्म मिला था, कोसाइन, क्योंकि टर्म में क्या था, एम ई सी बाय टू कॉस ओमेगा सी माइनस ओमेगा एम, बराबर है, तो इट इज कॉल्ड एज अ लोअर साइड बैंड, उसमें फ्रीक्वेंसी अपने को मिली थी ओमेगा सी माइनस ओमेगा एम जो कि फ्रीक्वेंसी थी, तो यहाँ पे अपने उसको कंसिडर किया एफ सी माइनस एफ एम, तो वो जो फ्रीक्वेंसी आपको मिली है वो कौन सी है, इट इज नथिंग बट योर एंगुलर फ्रीक्वेंसी विथ रिस्पेक्ट टू द एम्पलीट्यूड दैट इज द एम ई सी बाय टू। देन द थर्ड टर्म इज द कोसाइन टर्म एट अ फ्रीक्वेंसी, कौन सा टर्म मिला था, अगेन कोसाइन टर्म ही मिला था बट फ्रीक्वेंसी बढ़ी थी, फ्रीक्वेंसी मिली थी अपने को ओमेगा सी प्लस ओमेगा एम, उसी को अपन यहाँ पे लिख रहे हैं एफ सी प्लस एफ एम कॉल्ड अपर साइड बैंड, क्या बोलते हैं उसको, अपर साइड बैंड विच इज नथिंग बट योर यू एस बी विथ एम्पलीट्यूड ऑफ एम ई सी बाय टू। तो अभी देखो ए एम के कितने साइड बैंड है, दो, वन इज द लोअर साइड बैंड एंड द सेकेंड वन इज द अपर साइड बैंड अलॉन्ग विद द अनमॉड्यूलेटेड वेव विच इज ऑल्सो कॉल्ड एज द कैरियर सिग्नल। लेट्स स्टार्ट विद द प्रॉपर डायग्राम, दिस शोज दैट द एएम वेव हैविंग द टू साइड बैंड, आई ऑलरेडी टोल्ड यू देयर आर टू डिफरेंट साइड बैंड्स ऑफ एएम वेव। अभी देखो यहाँ पे डायग्राम दिखाई दे रही है, आपको सभी को पता है कि फ्रीक्वेंसी स्पेक्ट्रम इट इज अ ग्राफ, इट इज अ ग्राफ इन बिटवीन एम्पलीट्यूड एंड फ्रीक्वेंसी, मैंने भी वैसे ही प्लॉट किया है एम्पलीट्यूड एंड फ्रीक्वेंसी, एंड दिस एम्पलीट्यूड एंड फ्रीक्वेंसी के ग्राफ में आप लोगों को टू साइड बैंड अलॉन्ग विद द कैरियर सिग्नल मिलने वाला है, जिसको अपन ने रिप्रेजेंट किया है लोअर साइड बैंड एंड अपर साइड बैंड, वेयर द लोअर साइड बैंड की फ्रीक्वेंसी क्या है, एफ सी माइनस एफ एम, वाइल द अपर साइड बैंड की फ्रीक्वेंसी है एफ सी प्लस एफ एम, और कैरियर सिग्नल को अपन क्या देंगे, एफ सी। क्लियर एवरीवन, आई होप एवरीवन अंडरस्टैंड अबाउट द फ्रीक्वेंसी स्पेक्ट्रम ऑफ वेव। लेट्स स्टार्ट विद द व्हाट इज द बैंडविड्थ रिक्वायरमेंट ऑफ एएम वेव, द बैंडविड्थ ऑफ द एएम सिग्नल इज डिफाइंड, द बैंडविड्थ ऑफ द एएम सिग्नल इज डिफाइंड एज द फ्रीक्वेंसी रेंज फ्रॉम अपर साइड बैंड टू द लोअर साइड बैंड इन अ फ्रीक्वेंसी स्पेक्ट्रम। आप सभी को पता है बैंडविड्थ मतलब क्या होता है, इट इज अ डिफरेंस बिटवीन हायर फ्रीक्वेंसी एंड द लोअर फ्रीक्वेंसी, सेम फ्रीक्वेंसी स्पेक्ट्रम में वो हायर फ्रीक्वेंसी से लेकर के लोअर फ्रीक्वेंसी तक कैसे रेंज होती है, उसी को अपन बोलते हैं बैंडविड्थ ऑफ एएम सिग्नल। दिस बैंडविड्थ ऑफ एएम सिग्नल कंसिस्ट ऑफ टू फ्रीक्वेंसी, दैट इज द अपर साइड बैंड फ्रीक्वेंसी एंड द लोअर साइड बैंड फ्रीक्वेंसी, and this is the difference of upper sideband and the lower sideband frequency, it is called as the bandwidth. We will calculate here, upper sideband it is represent as the fc plus fm, clear everyone, fc plus fm minus lower ka kya tha, fc minus fm, kya tha, fc minus fm, agar maine is minus sign se is term ko agar calculate kiya to kya aayega mera term, एफ सी प्लस एफ एम माइनस एफ सी माइनस माइनस गेटिंग प्लस वी विल गेट द एफ एम, क्या मिला मुझे, एफ सी प्लस एफ एम माइनस एफ सी प्लस एफ एम, तो यहाँ पे माइनस एफ सी प्लस एफ सी गेटिंग कैंसल एंड वी विल गेट द एफ एम
plus FM, that is twice FM. So the bandwidth of the AM signal, it is nothing but the twice the modulating signal frequency. Clear everyone? So in the exam, this question is asking like that, what is the bandwidth of AM signal? We will have to write the bandwidth. It is nothing but the difference between the upper sideband frequency and the lower sideband frequency. And the bandwidth of AM signal, it is nothing but the twice the modulating signal frequency. Clear? So what are the different types of amplitude modulation? Number one, that is the double sideband full carrier signal. This is a standard form and used for the broadcasting. Here the carrier conveys no information. देखो यहाँ पे आप लोगों को दिख रहा है, this is the information signal. ये क्या है? Information signal. और मैंने आप लोगों को जैसे बताया था कि कोई भी इंसान को अगर जाना है तो उसका जो वो गाड़ी में बैठ के जाएगा, मतलब वो कोई ना कोई साधन लेके जा रहा है जिसके वजह से वो एक जगह से दूसरे जगह पे पहुंचने वाला है. तो जो सिग्नल उसे लेके जा रहे हैं, दैट इज कॉल्ड एज द कैरियर सिग्नल. उसी को क्या बोलेंगे अपन? कैरियर सिग्नल. और जैसे जैसे इंफॉर्मेशन सिग्नल चेंज होते जाएगा विथ रिस्पेक्ट टू, ये कैरियर सिग्नल जैसे जैसे अपना वेरिएशन देगा वैसे वैसे मॉड्यूलेटिंग सिग्नल भी चेंज होने वाला है. इसीलिए आप लोग क्या देख रहे हैं? एएम. तो यहाँ पे क्या वैरी होगा? से एम्पलीट्यूड. क्या वैरी होगा? एम्पलीट्यूड ऑफ द सिग्नल. हेंस द मॉड्यूलेटेड वेव एनवलप हैज द सेम फ्रिक्वेंसी एज इंफॉर्मेशन सिग्नल. यहाँ पे क्या चेंज हो रहा है? से एम्पलीट्यूड ऑफ द सिग्नल. फ्रिक्वेंसी चेंज हो रही क्या? नहीं, फ्रिक्वेंसी रिमेन कॉन्स्टेंट. देन amplitude of the modulated wave varies according to the amplitude of the information signal. The second one is the double sideband suppressed carrier. In this type, carrier wave is absent. Is yaha pe kya hone wala hai? Carrier wave is absent, so all the transmitted power is contained in LSB and USB. आप सभी को पता है AM के पास कितनी फ्रीक्वेंसी है? 3. One is the carrier frequency, second one is the lower sideband frequency and the third one is the upper sideband frequency. तो double sideband में क्या होता है? सिर्फ दो ही LSB और LSB में पावर ट्रांसमिट होता है ना, और इसमें कैरियर वेव एब्सेंट रहता है. क्या होता है? कैरियर वेव एब्सेंट रहता है. हियर द फ्रीक्वेंसीज प्रोड्यूस बाय द AM आर सिमेट्रिकली स्पेस. यहाँ पे क्या होता है? फ्रीक्वेंसीज प्रोड्यूस बाय द AM आर सिमेट्रिकली स्पेस अबो एंड बिलो द कैरियर फ्रीक्वेंसी. जितनी जितनी कैरियर फ्रीक्वेंसी बढ़ती जाएगी और कम होती जाएगी उसके हिसाब से आप लोग AM को सिस्टमैटिकली स्टोर करोगे. एंड हेंस द कैरियर लेवल इज रिड्यूस टू द लोवेस्ट प्रैक्टिकली लेवल, जिसके कारण आप लोगों का कैरियर वेव यहाँ पे एब्सेंट रहेगा. This diagram shows the double sideband suppressed carrier. देखो यहाँ पे भी आप लोग एक information signal ले रहे हो along with the carrier signal. तो यहाँ पे क्या हो रहा है? देखो carrier signal पूरी तरीके से remove हो चुका है. यहाँ पे आप लोग को कुछ दिख रहा है क्या? ये जो भी variations आपको दिख रहे हैं, that variation completely displayed with respect to the original signal. ये जो भी आप लोगों को changes दिख रहे हैं, that changes are according to the information signal or original message signal. Next one is the single side band. So what is single side band? In the single side band क्या होता है? एक तो आप LSB को यूज कर सकते हो या फिर USB को यूज कर सकते हो. आप at a time दोनों LSB और USB को यूज नहीं कर सकते. जो भी ट्रांसमिशन अगर आपको करना होगा उसमें या तो आप LSB को यूज करोगे या फिर USB को यूज करोगे टू कंप्लीट द, जो कि पूरी की पूरी इंफॉर्मेशन सिग्नल एक ही साइड बैंड में स्टोर रहेगा. व्हेन ओनली वन साइड बैंड इज ट्रांसमिटेड, देखो यहाँ पे क्लियर कट दिया है, जब एक ही साइड बैंड ट्रांसमिट होगा, दैट मॉड्यूलेशन टेक्निक इट इज कॉल्ड एज द सिंगल साइड बैंड. यहाँ पे क्या बोलेंगे उसको? सिंगल साइड बैंड. देखो यहाँ पे एक स्मॉल बेस बैंड सिग्नल दिया है. बेस बैंड सिग्नल क्या था? बेस बैंड सिग्नल ऐसा था कि जो इलेक्ट्रिकल इक्विवेलेंट सिग्नल था जिसका ओरिजिनल मैसेज सिग्नल का, इलेक्ट्रिकल इक्विवेलेंट सिग्नल ऑफ द ओरिजिनल इंफॉर्मेशन इट इज कॉल्ड एज द बेस बैंड सिग्नल.
देन उसके बाद में आप लोगों को उसने मॉड्यूलेशन किया। मॉड्यूलेशन करने के बाद सिग्नल थोड़ा मॉडिफाइड होके आया, जिसमें आप लोगों को एक कैरियर सिग्नल अलोंग विद द एलएसबी एंड द यूएसबी दिख रहा है। बट मुझे किसके लिए जाना है? सिंगल साइड बैंड। तो मेरी जो इन्फॉर्मेशन रहेगी, जो बेस बैंड ने मेरे पास दी थी, वो सिर्फ मेरी या तो एलएसबी में रहेगी या फिर यूएसबी में रहेगी। इसलिए मुझे नेक्स्ट मिलता है SSB modulation along with the lower side band. This one is the lower side band and this one is the upper side band. तो मुझे या तो LSB मिलेगा या तो USB मिलेगा, but at a time दोनों नहीं मिलने वाले हैं। तो यहाँ पे मुझे कौन मिला? Lower side band modulation. Then उसके बाद में मुझे कौन मिलेगा? USB. या तो दोनों में से मेरे को कौन सा मिल सकता है? एक ही, या तो LSB या तो USB. तो दिस डायग्राम शोज ओनली फॉर द LSB एंड दिस डायग्राम शोज ओनली फॉर द USB. नेक्स्ट पार्ट, इट इज नथिंग बट द वेस्टिजियल साइड बैंड। अभी क्या होता है वेस्टिजियल साइड बैंड? देखो यहाँ पे फर्स्ट ऑफ ऑल आपको समझ के होना लेना पड़ेगा कि यहाँ पे आप लोगों वेस्टिजियल साइड बैंड में या LSB और USB को दोनों को यूज कर रहे हो, बट एक कंप्लीट पार्ट या तो LSB का यूज करोगे या फिर USB का यूज करोगे, और एक छोटा सा पार्ट आप यूज करोगे क्या? अनादर साइड बैंड का। अगर मैंने LSB को यूज करा तो मैंने छोटा सा पार्ट में यूज करूंगी USB का, दैट इज कॉल्ड एज द वेस्टिजियल साइड बैंड। सो द लिमिटेशन ऑफ सिंगल साइड बैंड मॉड्यूलेशन बीइंग यूज फॉर वॉइस सिग्नल एंड नॉट अवेलेबल फॉर वीडियो और टीवी सिग्नल लीड्स टू द यूजेस ऑफ वेस्टिजियल साइड बैंड। आप लोगों का जो साइड बैंड अपन ने यूज किया था उसमें क्या था? सिंगल में या तो LSB या तो USB, जो सिर्फ वॉइस सिग्नल के लिए यूज होता था। बट अगर मुझे टीवी ब्रॉडकास्टिंग या फिर वीडियो सिग्नल को भेजना है तो मुझे वेस्टिजियल साइड बैंड को ही यूज करना पड़ेगा। अ वेस्टिजियल साइड बैंड इज अ साइड बैंड, अ वेस्टिजियल साइड बैंड is a sideband that has been only partly cut off or suppressed. जैसे मैंने आप लोगों को बताया, अगर आपने LSB और USB दोनों को यूज किया है तो आप एक पार्ट किसका लोगे? LSB का, और एक छोटा सा पार्ट लोगे USB का, which will make the vestigial side band. देखो डायग्राम दिया हुआ है, एक सिंपली एक बेस बैंड सिग्नल है जिसको अपन ने क्या किया? मॉड्यूलेट किया। मॉड्यूलेट करने के बाद दिस वन इज द कैरियर सिग्नल, दिस इज द लोअर साइड बैंड एंड दिस इज द अपर साइड बैंड। उसके बाद में देखो यहाँ पे आपने दिया, अगर आपने फुल्ली एक कैरियर लिया, फुल्ली एक अपर साइड बैंड लिया, तो उसका छोटा सा पार्ट अपन लेंगे किसका? लोअर साइड बैंड का। और अगर मैंने फुल्ली लोअर साइड बैंड लिया तो मैं उसका छोटा सा पार्ट लूंगी किसका? अपर साइड बैंड का। दिस डायग्राम शोज द वेस्टिजियल साइड। सो दिस लेक्चर समराइजेस एज, इन दिस लेक्चर वी विल डिस्कस अबाउट रिप्रेजेंटेशन ऑफ फ्रीक्वेंसी स्पेक्ट्रम ऑफ AM वेव एंड डिस्क्राइब व्हाट आर द डिफरेंट टाइप्स ऑफ मॉड्यूलेशन। इन द टाइप्स ऑफ एम्पलीट्यूड मॉड्यूलेशन वी विल डिस्कस अबाउट डबल साइड बैंड सप्रेस कैरियर, डबल साइड बैंड फुल्ली कैरियर, सिंगल साइड बैंड एंड द वेस्टिजियल साइड बैंड। थैंक यू। Thank you so much for listening the lecture. In the next lecture, we will study about power relations in AM wave and numerical related to the power. Thank you. Thank you so much.